Hello and welcome friends, दोस्तों मैं हूँ Amit और आप देख रहे हैं Expert Info Media Friends, as per Income Tax Act under section 139 AA subsection 2 के अंतरगत हर वेक्ती जिसके पास PAN है और जिसे आधार पैचान पत्र अलोट किया गया है उसे अपनी आधार नंबर की जानकारी Income Tax Department को देना जरूरी है और friends, आपके स्क्रीन पर है Government of India CBDT के तरफ से जारी किया गया या order under section 119 of the Income Tax Act 1961 या order जारी किया गया था 30th June 2018 को इस order के अनुसार Income Tax Return के फाइलिंग के रिस्पेक्ट में आधार को पैन के साथ लिंक करने की जो last date 30 June 2018 थी उसे CBDT के तरफ से बढ़ा कर अब कर दिया गया है 31 March 2019 यानि के friends, अब आप अपने आधार को पैन के साथ लिंक कर सकते हैं तिल 31 March 2019 friends, आधार को पैन के साथ लिंक करने के लिए आप simply Google में जाकर search bar में टाइप करें income tax India, enter कर दें, फिर यहाँ पर बहुत सारे websites के link दिखाई देंगे, यहाँ पर यह जो link है e-filing home page income tax department government of India, इस website के link पर आपको click करना है, जैसे आप click करेंगे, यह एक message display होगा, इसे आपको close करना है और अब आप पहुँच गया है, income tax India e-filing.gov.in, यानि की income tax India e-filing की official website पर, यहाँ पर आपको आना है, इस website में दिये गए quick links के इस section पर, यहाँ पर अपने आधार को pen के साथ link करने के लिए, यह जो second option दिया गया है, link आधार, इस link पर आप click करके, अपने आधार number को pen के साथ link कर सकते हैं, और friends, आप अगर जानना चाते हैं, कि आधार के साथ pen को किस तरह से link किया जाता है, तो इस से related video का link हमने इस video के description में दे दिया है, आप महाँ पर से जाकर उस video को देख सकते हैं, तो friends, I hope आज का यह video आपको informative और helpful लगा होगा, अगर यह video आपको अच्छा लग सकते हैं, सब्सक्राइब करने के साथ सब्सक्राइब बटन के बगल में दियेगे notification बिलको प्रेस करना बिलकुल न भूलें, जिससे के इस तरह के latest video के updates आप तक सही समय पर सबसे पहले पहुचें, हम फिर मिलते हैं, ऐसे एक नए वीडियो के साथ, आपका दिन सुभ हो, ज के हैं वंदे मात्रम